this. My name is Ravi and my name is Tarun. आज हम करने जा रहे हैं आइसक्रीम स्पीडिंग चैलेंज। और इसमें ये ट्विस्ट ये होगा कि हमें दोनों आइसक्रीम खानी होगी, वो भी स्पीड से। देखते सबसे पहले कौन खाएगा। लेट्स प्ले। ये दोनों आइसक्रीम है, एक है ना देखो और एक है देखते हैं सबसे पहले कौन जीतता है। टाइमर स्टार्ट हो गया है। जल्दी जल्दी खाओ नवीन तरुण, एक दूसरे की तरफ मत देखो, जल्दी जल्दी खाओ। लगता है तरुण जीत जाएंगे। तरुण ने 59 मिनट पर ख़त्म कर दिया है। 59 सेकेंड्स। देखते हैं। नवीन बस पागलों की तरह हंसे जा रहे हैं। नवीन को दूसरी भी खाना चालू कर देना, रुका क्यों है। खाओ जल्दी खाओ यार। तरुण को ओके हो गया। सबसे पहले तरुण को ओके। बर्फी भाई तो भाई को मैं नींबू काट के देता हूँ, आला खाना है। तो ये रहा नींबू, ये ले भाई खा। हमने खाता आइसक्रीम। खाओ पूरा भाई कैसा लग रहा है? जुड़ते हुए पूरा फिनिश करना है, पूरा जल्दी जल्दी खाओ। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब आने वाली वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पर करें। बाय बाय। समझ रहे हो आप समझ रहे हो।